अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है जी। मेरे पास ये एक इन्वर्टर आया था जो 06 का एरर दे रहा था, डिस्प्ले पे शो कर रहा था कि ओवरलोड हो रहा है। तो इसका ये 2-3 फॉल्ट निकले हैं जो मैं आप दोस्तों से शेयर करना चाह रहा हूँ। एक तो ये देखें, ये इसका एक मेन कैपेसिटर ये फटा हुआ था, एक चीज़, और दूसरा ये वाला जो कैपेसिटर है ये भी फुला हुआ था, ये वाला, ठीक है। और तीसरा जो है ये वाला कैपेसिटर भी हमने नया लगा दिया, और इस पे ये चीज़ें जो है ना, ये कपलर वगैरह ये भी प्रॉब्लम कर रहे थे वोल्टेज में। तो हमने जी इसको ये लगाए हैं, और ये देखें, ये हमने नया कैपेसिटर लगा दिया, ठीक है। और ये हमने दूसरा कैपेसिटर लगा दिया, ठीक है। और ये कपलर लगा दिए हमने, ठीक है। और एक ये हमने कैपेसिटर लगा दिया, ठीक है। 450 वोल्टेज में 470 यूएफ का कैपेसिटर हमने लगा दिया। और इस इन्वर्टर को जो फॉल्ट कर रहा था 06 का आउटपुट वोल्टेज हाई बता रहा था, वो हमने क्लियर कर दिया है। और आपको मैं अब टेस्ट करवाता हूँ। ये है MKS मॉडल है, MKS मॉडल है ये, जो कि ये देखिए यहाँ पे ना आपको दिखा दूँ कि यहाँ पर ये वोल्टेज ओवरलोड बता रहा था। यहाँ पे 100 पे चला जाता था कभी, और कभी ये 50-75, जैसे कोई मसला बनता तो ये 100-75 चलता। तो ये फॉल्ट कर रहा था। फॉल्ट होने की वीडियो आपको मैंने बताई कि ये मेरे कैपेसिटर लगे हुए थे रेगुलर जो ख़राब थे, हमने इसमें जनरल कैपेसिटर लगा दिए हैं। और ये PC भी ख़राब थे, PC भी हमने लगा दी। ये PC पड़ी है ये वाली, ठीक है। तो छोटी सी वीडियो बनाई है आप दोस्तों के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इजी इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड, अकमल भट्टी, यूपी वर्कशॉप। अल्लाह हाफिज़।